अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू रिव्यू.pk। आज हम बात करेंगे बच्चों की खांसी के बारे में। चाहे वो कैसी भी खांसी हो, कोई सी भी ड्राई कफ़ हो, बलगम वाली कफ़ हो, कोई भी हो, हम उसके बारे में बात करेंगे। और इसमें हम बताएंगे होम रेमेडी बहुत अच्छी है। हनी के साथ जो है हम हनी के बारे में बताएंगे कि हनी और लौंग के साथ बच्चों की खांसी कैसे ख़त्म हो सकती है। बहुत ही ईजी रेमेडी है। हम जो है वो तवे पर लौंग को 2-4 लौंग के दानों को भून लेंगे और फिर उसका पाउडर बनाएंगे। जैसे बेलन से भी हम उसका पाउडर बना सकते हैं और हम उसे शहद में शामिल करेंगे और बड़े से 1 चम्मच खा सकते हैं। और बच्चे जो है हम उन्हें चटा सकते हैं, छोटे बच्चों को हम चटा सकते हैं और छोटे बच्चों को और थोड़े बड़े बच्चे जैसे टॉडलर्स वगैरह होते हैं उन्हें हम एक छोटी चाय की चमची खिला सकते हैं 2-3 बार जब भी खांसी हो उनको। और ज़्यादा बात की हर्बल सिरप की, वो कॉमन और जूनियर सिरप है बच्चों का बहुत अच्छा हर्बल, तो वो बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, हम वो भी दे सकते हैं उसे। और ज़्यादा सीवियर कोई भी चीज़ है तो मैं तो कहती हूँ डॉक्टर को दिखाएं, लेकिन वैसी छोटी मोटी टिप्स हैं मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो मैंने अपने बच्चों के साथ भी की है। जो भी रेमेडी वगैरह वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इससे ये है कि बच्चों को बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा और बच्चों की खांसी दूर होगी और बच्चे हमारे सुकून से रात में सोएंगे। थैंक यू सो मच। शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।